पहले मार्केट में ये भी गाड़ी बहुत हुआ करती थी, मित्सुबिशी की लैंसर, और आजकल मार्केट से शॉर्ट है, जैसा कि आपको पता है मार्केट में है ही नहीं ये कार। बहुत कम बची है ये गाड़ी, इतनी ज़्यादा नहीं है, पहले बहुत हुआ करती थी ये भी गाड़ी मित्सुबिशी की जो लैंसर है। हाय दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। जैसा कि देख सकते हैं जो गाड़ी है मित्सुबिशी लैंसर सीढ़िया जो है, तो इसमें एक प्रॉब्लम हो रहा है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। हम इसको क्रैंकिंग कर रहे हैं, ठीक है, स्टार्टर ले रहा है बट स्टार्ट नहीं हो रही है। और इसका जो स्पार्क प्लग है, अभी हमने चेक किया, इसके जो स्पार्क प्लग है उसमें करंट नहीं आ रहा है। इसका हम लोगों ने मैनुअली चेक किया तो यहाँ पे करंट नहीं आ रहा है, जो प्लग में कॉइल में करंट आना चाहिए यहाँ पे। एंड गाड़ी के अंदर फ्यूल भी नहीं है, मीटर के अंदर जैसा कि देख सकते हो आप, पेट्रोल का ये लाइट भी ब्लिंक कर रही है, तो फ्यूल भी नहीं है, बट करंट आना चाहिए। तो चेक करते हैं कनेक्टर, तो इसको डायग्नोस करते हैं। इसके लिए हम लोग जाएंगे यहाँ पे डायग्नोस प्रो पे, जो भी आपके पास डिवाइस उसमें जाके कर सकते हो। उसके बाद ये गाड़ी जो है जापान की है, तो एशियन में आती है, मतलब एशियन में जहाँ की भी है मित्सुबिशी। उसके बाद ओके, ये विन नंबर मांग रहा है क्योंकि इसने विन नंबर इसका रीड नहीं किया। तो हम यहाँ से इसको मैनुअल पे जाएंगे सिस्टम सिलेक्शन के ऊपर, और ये MPFI GDI डीजल ये जो लिख के आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। MPI ओके, पूछ रहा है 16 पिन कनेक्टर लगाया है क्या इसमें, जो भी है तो ओके। उसमें सिस्टम ID 1500। उसके बाद यहाँ से जाएंगे हम रीड फॉल्ट कोड, इनकरेक्ट इमोबिलाइज़र की लिख के आ रहा है इसके अंदर। तो इस केस में और भी कुछ इशू हो सकता है, बट इस गाड़ी में जो है क्या कहते हैं, चाबी का भी इशू हो सकता है, इसका भी इशू हो सकता है। तो मैं वीडियो पॉज करता हूँ, फिर चेक करते हैं इसको थोड़ा क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो ये इसका इमोबिलाइज़र है, हमने खोल लिया है। इसका जो इमोबिलाइज़र है देख सकते हो, ये 3 वायर का सॉकेट है इसका, इमोबिलाइज़र ट्रांसपॉन्डर रिसीवर, इसका इशू लग रहा है। तो हमारे पास एक दूसरा पीस है, ये हम लोग रिप्लेस करने वाले हैं। और ये थोड़ा जल्दी होता नहीं है, मतलब ये सब गाड़ियाँ बहुत कम है मार्केट में, तो थोड़ा प्रॉब्लम होता है कोडिंग वगैरह करने, क्योंकि ज़्यादा काम नहीं आते, तो फिर थोड़ा मतलब अपने को श्योर नहीं रहता कि इसमें जाके होगा क्या नहीं होगा। बट इसके अंदर एक IC आती है, वो नंबर मैं बताता हूँ, वो IC चेंज कर देंगे तो भी हो जाएगा, या उसको आप रीड राइट कर सकते हो। ये खोल के मैं आपको दिखाता हूँ, इसके अंदर एक IC आती है, वो रीड राइट कर सकते हैं हम लोग। तो वो IC नंबर बताता हूँ मैं आपको। इसके अंदर जो IC लगी हुई है, ये इसका इमोबिलाइज़र है, इसके अंदर एक IC रहती है, यहाँ पे जो अंदर लगा हुआ है IC। अगर ये इमोबिलाइज़र पूरा डेड हो गया, यानी से पानी वगैरह जाके सड़ गया है, पूरा डेड है, तो इसको आप विद पिन कोड भी कर सकते हो, यानी ये जो है स्कैनर से हो जाता है। आप जब भी कोई भी स्कैनर लगाओगे तो ये पिन कोड शो कर देगा यहाँ पे। अगर शो नहीं करता है तो ये कुछ पिन कोड है इसके जो पिन लगते, बट स्कैनर में दिखा देता है ये, जो जब हम स्कैनर लगाते हैं तो उसमें खुद पिन कोड शो कर देता है, मतलब आ जाता है खुद ब खुद। और अगर नहीं है तो आप पिन कोड डाल सकते हो। और दूसरा ऑप्शन ये, एक तो हम स्कैनर से इसको कर सकते हैं, यानी स्कैनर लगा के हो जाता है डायरेक्टली। अगर कभी नहीं होता है स्कैनर लगा के, तो इसको आप क्या बोलते हैं, जिसके अंदर एप्रोम की IC है, ठीक है, जो जिसमें एप्रोम का इसका डाटा रहता है, वो IC आप निकाल के रीड राइट कर सकते हो। एक ये भी ऑप्शन है। दूसरा ये है कि आप इसको पलटी मार सकते हो, बट अगर पूरा डेट है तब तो नहीं होगा, फिर तो आपको विद पिन कोड ही करना पड़ेगा, या आपके पास कोई डाटा पड़ा हो वो डालना पड़ेगा, वो राइट करना पड़ेगा, ये ऑप्शन है। तो इसमें एक IC है, अभी ये भी बहुत लोग पूछेंगे कि भाई इसमें कौन सी IC है, तो इसके अंदर जो IC नंबर है वो है 24C02। इसके अंदर एक IC आती है 24C02, जो एप्रोम की IC है। उसको आप निकाल के वो कर सकते हो, रीड राइट वगैरह, ठीक है, जो भी आपके पास टूल्स है। अगर नहीं है तो इसको आप निकाल के पलटी मार सकते हो। ये इसके लिए इसको, ये इसके अंदर रहता है, ये यहाँ से नज़र आ रहा, देख सकते हो इसके अंदर है। तो इसको अगर हम लोग को निकालना है IC, मतलब बाहर निकालना है, तो सबसे पहले इसका शोल्डर वगैरह निकालना पड़ेगा। ये जो शोल्डर है इसके, ये वाले, जब जाके ये होगा, मतलब ये प्लेट पूरा ओपन करना पड़ेगा। उसके अंदर साइड में IC है, ये विदाउट प्लेट ओपन किए नहीं निकलेगा। ये जो चारों शोल्डर है और ये 2 नहीं निकालेंगे फिर निकलेगा। तो वीडियो में थोड़ा पॉज करता हूँ। तो ये इमोबिलाइज़र जो है रेडी है अभी इसको हम लोग चार्जर लेकर इसका फिटिंग कर देंगे। ये जो इमोबिलाइज़र है
चलते इसको अंदर फिटिंग करते। बहुत छोटा सा इमोबिलाइज़र है, देख सकते हो ये। हाँ, नया इमोबिलाइज़र हमने ऐसे ही लगा दिया है चेक करने के लिए, मतलब जो इसका ट्रांसपोर्टर रिसीवर है नया इमोबिलाइज़र मैंने अटका दिया यहाँ पे, और आपको स्कैनिंग करके दिखाता हूँ वापस से। लड़के लोग बचकाने लोग कहाँ गए? ID 1500 रीड फॉल्ट कोड। ठीक है, इसके बाद यहाँ से क्लियर कर लेता हूँ मैं एक बार फॉल्ट। यस, रीड फॉल्ट कोड। ठीक है, नो डायग्नोस्टिक ट्रबल कोड, यानी फॉल्ट कोड जो है चलेगी। आपको इसमें करंट भी चेक करके दिखाता हूँ मैं प्लग में जिसको करंट चेक कर लेते हैं एक बार। 2 मिनट। हाँ, मारो। आ रहा है। निकाल के लगाता हूँ, रुको। तो जैसा कि अभी देख सकते हो, जो इसका स्पार्क प्लग है, कॉइल में भी हम लोग ने करंट चेक किया, करंट आ रहा है इसके अंदर। पहले करंट नहीं आ रहा था इसके स्पार्क प्लग में, और कार के अंदर अभी फ्यूल नहीं है, तो इसलिए मैं आपको स्टार्ट करके नहीं दिखा सकता, बट गाड़ी अभी 100% स्टार्ट हो जाएगी।